देखिए किस तरह से इंसान पे ये बड़ी-बड़ी मछलियाँ हावी हो जाता है। देखिए किस तरह से इंसान पे अटैक करता है। ओह माय गॉड! वीडियो को पूरा देखें तो देखिए किस तरह से इंसान पे ये बड़ी-बड़ी मछलियाँ हावी हो जाता है। लास्ट तक मिलना ना देखे मज़ा आएगा। देखिएगा किस तरह से इंसान पे एक मछली अटैक करेगा। Watch till the वीडियो end to see काफ़ी the लंबा last है। one. Don't वीडियो forget के to लास्ट में subscribe. देखिए कुछ ही देर में किस तरह से एक मछली के इंसान के प्राइवेट पार्ट पे अटैक करता है ये देखिए।